Hello kids, welcome back to the India's most sincere learning destination, that is Swift Learn. And this time again you are with Vaishnavi and I am welcoming you all to this easy chapter from grade 7, the last session, that is session 5th for chapter heat. Okay, and you all have learned a lot of things over here, so I am taking you to another interesting session. Okay, and yes, we will be covering some interesting, easy topics for today so that you can have a good hold on the chapter. Okay, but before that, let me take you to the platform where you get 100% live interactive classes. And yes, for sure, we believe that there should be a personalized attention to each and every one of you, for which we are having a maximum strength of 6 students. And we believe that if you are enrolled with us, your progress is of utmost importance for us. So for that, we have an academic mentor team as well. And yes, we do handle custom requests. Okay, so we have multiple things for you. I'm just covering a few of them for you. That is unlimited practice test, which you can avail if you are enrolled over here. And subjective test, which will be ensuring that how you are writing your answers in the examinations. And for the subjective test, we even check whether you are doing them correct step by step and correct statements or not. So that is of importance. And yes, on the basis of all this, not just on the basis of this, your attendance, your homework submission, your sincerity, your dedication, okay, every point is considered. And yes, we just have the classes in a fun way so that you can enjoy the classes as well. So we provide you detailed progress report, and if you want to see where you are standing along with many students from throughout the globe, we have Swiftlearn Academic Test Series in which many students participate. Okay, so do not take much of the time, just book your free trial class in Swiftlearn if you haven't booked yet and enjoy the classes over here. Okay, and if you are new in the YouTube channel of Swiftlearn, make sure you are subscribing and hitting the bell icon, because we are bringing so many things for you every day. Alright, so let's proceed to the chapter heat, and this is the fifth session, what all we will be discussing. So पहले हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं कंडक्शन एंड कन्वेक्शन. नाउ वी विल बी मूविंग अहेड टू रेडिएशन. लेकिन थोड़ा रिवाइज कर लें आप लोगों के लिए, ताकि आपके लिए इजी रहे चैप्टर के साथ आगे बढ़ना. ओके, तो अभी हमने पिछले क्लास में कवर किया था कंडक्शन क्या होता है, कन्वेक्शन क्या होता है. तो उसी से हमने पढ़ा था वहां पे लैंड ब्रीज और सी ब्रीज. दिस इज नॉट सी, दिस इज सी ई S-E-A. Okay, so sorry for the error over here. So sea breeze, इन दोनों में क्या डिफरेंस है भाई, क्या डिफरेंस है? तो आपको मैंने ऑलरेडी बताया था कि डे टाइम पे यू नो द लैंड गेट्स हीटेड अप क्विकली. वाटर चूंकि एक अच्छा एब्जॉर्बर, बहुत जल्दी हीट को एब्जॉर्ब और बहुत जल्दी हीट को रेडिएट नहीं होने देता है. इट टेक्स टाइम टू हीट अप, इट टेक्स टाइम टू लूज इट्स एनर्जी, टू लूज इट्स हीट, राइट? सो दैट्स वाई आपको पता है कि डे टाइम पे चूंकि लैंड जल्दी गर्म होगा, सो लैंड से जो एयर है दैट विल राइज अप. ओके, द एयर फ्रॉम द लैंड विल राइज अप. सो इस जहां पर जो लैंड है, यहां पर जो खाली स्पेस है, इसको लेने के लिए व्हाट विल हैपन, द सी ब्रीज विल बी ट्रैवलिंग. कहां से? सी से आपको नजर आता है, सी ब्रीज ट्रैवल करती है. सो ध्यान रखिएगा, सी ब्रीज का जो टाइम है दैट इज डे टाइम, एंड द रीजन इज सुपर क्लियर टू यू. अब नाइट टाइम पे क्या होगा, बिकॉज वाटर के पास ज्यादा हीट है एज कंपेयर टू लैंड, क्योंकि नाइट के टाइम पे लैंड जो है वो कूल हो चुकी है बिकॉज ऑफ द कूलनेस इन द सराउंडिंग. बट वाटर थोड़ा टाइम लेगा अपने आप को कूल डाउन करने में. सो वहां पर वाटर के ऊपर यानी कि सी के ऊपर जो भी एयर है दैट विल बी वार्म. सो एयर अबव द सी विल राइज अप इन द डे, इन द नाइट टाइम. आई एम टॉकिंग ऑफ द नाइट टाइम. ओके, सो नाइट टाइम पे सी के ऊपर जो एयर है दैट विल राइज अप एंड टू टेक द प्लेस. कहां से एयर चलेगी? लैंड से. तो नाइट टाइम पे चलती है लैंड ब्रीज और डे टाइम पे वी हैव द सी ब्रीज. ऑलराइट, दैट्स व्हाट वी हैव कवर्ड इन द प्रीवियस क्लास. ओके, सो
You can remember the statement as well that the hot air near the land rises up. So to fill up the place, the cool air from the sea blows in to fill up the place. And that's what you call as sea breeze. And likewise, अगर मैं land breeze पूछूं आपसे तो आप क्या कहेंगे? The hot air near the sea rises up while the cool air from the land. यहां पे बस इतना difference आ जाएगा. यहां पर night के time पे अगर मैं आपको land breeze की बात पूछूं तो क्या होगा night time पे? Night time पे the hot air near the sea rises up while the cool air from the land blows in to take its place. This is called land breeze. तो कितना आसान है समझने के लिए, बस difference आपको पता होना चाहिए. Alright, so that's what we have learned. Now moving to the third type of important type of energy, mode of transfer of energy of heat, that is radiation. हमारे पास sun से दिन भर, you know that we sun is the ultimate source of energy. तो so sun से हमारे पास energy आ रही है. How we are getting it? So we are getting it how? That's a big question. You know that अब sun से हम तक अगर energy को आना है तो क्या conduction हो पाएगा? भाई कंडक्शन कैसे होगा? यहां पर बहुत जगह पर पार्टिकल्स तो प्रेजेंट ही नहीं है और आप जानते हो कंडक्शन तो सॉलिड्स में होता है, तो भाई कंडक्शन नहीं चलेगा. ऑलराइट, कोई बात नहीं, हम लोग कन्वेक्शन के पास जाते हैं, कन्वेक्शन को पूछते हैं कि कन्वेक्शन हो पाएगा क्या. बट कन्वेक्शन के लिए चाहिए पार्टिकल्स, बहुत जगह पर पार्टिकल्स ही प्रेजेंट नहीं है. कन्वेक्शन के लिए आपके पास क्या होना चाहिए कि पार्टिकल्स ट्रैवल करेंगे. बट यू नो दैट सन और अर्थ के बीच में बहुत सारी जगह ऐसी है जहां पर वैक्यूम है, वहां पर पार्टिकल्स ही नहीं है, तो कन्वेक्शन भी नहीं हो पाएगा, ये भी फेल हो गया. तो अब क्या करें? अब हमारे पास थर्ड तरीका आता है, मोड ऑफ ट्रांसफर ऑफ हीट, दैट इज रेडिएशन. तो रेडिएशन इज द सेवियर जो कि अब हमें हेल्प करेगा सन से हम तक एनर्जी को पहुंचाने में. एंड यस किड्स, इट इज इम्पॉर्टेंस कि सन से आप तक हीट एनर्जी पहुंचे. अगर नहीं आती है तो आप समझ लीजिए कि अर्थ बहुत जल्दी एक आइस का, यू नो, एक आइसबर्ग में कन्वर्ट हो जाएगा. सो दैट इज ऑफ इम्पॉर्टेंस. तो यानी कि सन से हम तक हीट एनर्जी आनी चाहिए. एंड दिस इज पॉसिबल बिकॉज ऑफ द रेडिएशन. क्योंकि कंडक्शन फेल हो गया, कन्वेक्शन फेल हो गया, क्योंकि इन दोनों में चाहिए पार्टिकल्स, लेकिन बहुत जगह पर हमारे पास पार्टिकल्स प्रेजेंट नहीं है. सो हाउ डज अ रेडिएशन हेल्प्स अस? सो हीट इज ट्रांसफर्ड, लेकिन रेडिएशन के लिए इंपॉर्टेंट बात ये है बच्चों कि इसके लिए कोई भी मीडियम की जरूरत नहीं है. वेरी इंपॉर्टेंट, और जिसकी वजह से हम तक हीट पहुंच रही है. सो अगर मीडियम नहीं भी होगा तो भी हीट आ सकती है, ये तो मजे आ गए, ठीक है? दैट इज व्हाट वी कॉल एज रेडिएशन. सो द हीट इज ट्रांसफर्ड फ्रॉम द सोर्स टू अस विदाउट द हेल्प ऑफ मीडियम. मीडियम मतलब कि जहां पे पार्टिकल्स की जरूरत नहीं है. मीडियम जैसे कि सॉलिड, लिक्विड, गैस. ओके, सो इस एनर्जी जो कि हमें रेडिएशन की वजह से मिल रही है, अब इसको कुछ एनर्जी को भी हम कुछ स्पेशल नाम देंगे क्योंकि रेडिएशन की वजह से हमें मिल रही है, दैट्स व्हाई वी कॉल इट एज अ रेडिएंट एनर्जी. सो हीट से आपको जो एनर्जी मिल रही है, रेडिएंट एनर्जी. क्यों बोला हमने? क्योंकि हमें रेडिएशन की वजह से ये मिल रहा है, ठीक है? अब जरा रेडिएशन को समझ लेते हैं. और आपको मैं बता दूं कि सन हमसे बहुत बहुत दूर है बच्चों, बहुत दूर, लेकिन स्टिल वी आर एबल टू गेट द हीट ऑफ सन on earth just in 8 minutes. Okay, so that is quite great. Ab heat radiation jo hai wo ka jo speed hai, that is just as that of the light, that is 3×10⁸. Aap isko yahan par is tarike se likh lijiye, 3×10⁸ meter per second. So see kitna high amount of speed hai radiation ka travel karne ka, kitni jaldi koi bhi object heated up ho sakta hai. सो लेस 1 सेकेंड में, मतलब इसका सिंपल सा मतलब ये है कि 1 सेकेंड में इट विल बी ट्रैवलिंग 3 लाख किलोमीटर्स. जस्ट इमेजिन कितना ज्यादा ये डिस्टेंस ट्रैवल कर लेता है हीट एनर्जी सिर्फ 1 सेकेंड में. ओके, तो इसीलिए आपने देखा है कि जब भी कहीं पे अगर फायर है और आप उसके पास में जाते हैं तो आप एकदम से आपको वार्मथ फील होता है. रीजन यही है क्योंकि हीट रेडिएशन की मदद से जब भी ट्रैवल करती है तो बहुत जल्दी ट्रैवल करती है. आपको मैंने स्पीड बता दिया, 3×10⁻¹, ठीक है? तो इसलिए आपको इतना जल्दी वार्मथ लगता है. ओके, अब
एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात, कन्वेक्शन में हमने जब हम वाटर को बॉईल कर रहे थे हमने क्या देखा था कि नीचे से जो वाटर है वो ऊपर की तरफ मूव कर रहा है और ऊपर से वाटर नीचे की तरफ, दिस इज व्हाट वाज हैपनिंग। लेकिन रेडिएशन में ऐसा नहीं है। अगर आपका यहाँ पे मान लो फ्लेम है और रेडिएशन से हीट ट्रांसफर हो रही है, तो ये हर डायरेक्शन में ट्रांसफर होगी, हर डायरेक्शन में, ऐसा नहीं सिर्फ फॉरवर्ड अपवर्ड डाउनवर्ड, इन एवरी एवरी डायरेक्शन, एवरी डायरेक्शन। ओके, सो व्हाट आई जस्ट मेंशनड इज फॉर यू दैट हीट रेडिएशन कैन ट्रेवल इन ऑल डायरेक्शन। सो स्टूडेंट्स मेक श्योर कि आप ये इन पॉइंट्स को ना समझ रहे हो, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेंगे 1 मार्क क्वेश्चंस के लिए, इनफैक्ट फॉर द गुड क्वेश्चंस एज वेल, जहां पे आपके पास रीजनिंग के क्वेश्चंस आते हैं, आपको रीजन देना है कि ऐसा क्यों हो रहा है। ओके ठीक है, अब बड़ी इंटरेस्टिंग बात मैं आपको बताती हूँ कि आपको चाहे कोई भी बॉडी आपके आसपास दिख रही है, अगर उस ऑब्जेक्ट का टेम्परेचर 0 केल्विन से ज्यादा है, 0 केल्विन को अगर आप डिग्री सेल्सियस में बोलते हो, सो -273 डिग्री सेल्सियस, तो वो रेडिएशन एमिट करेगा, रेडिएशन एमिट करेगा। आप जानते हैं कि आप कोई भी ऑब्जेक्ट की मैं बात करूं बच्चों, कोई भी ऑब्जेक्ट, इवन आई, इवन दिस पेन, एनी ऑब्जेक्ट, दे विल रेडिएट एनर्जी। कहाँ पे, कितने टेम्परेचर से ऊपर, अगर उनका टेम्परेचर 0 केल्विन से ज्यादा है। लेकिन अगर टेम्परेचर जीरो, क्योंकि 0 केल्विन वो मिनिमम टेम्परेचर है जिससे ज्यादा फिर टेम्परेचर नहीं जाएगा, सो अगर 0 केल्विन से नीचे कोई टेम्परेचर हो गया तो वहां फिर ऑब्जेक्ट अब हीट रेडिएट नहीं करेगा। लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि हर ऑब्जेक्ट हीट रेडिएट कर रहा है तो फिर सभी अच्छे रेडिएटर हैं, नहीं, ये बिल्कुल भी नहीं है। एक अच्छा रेडिएटर होने के लिए देर आर फ्यू क्वालिटीज जो कि उस ऑब्जेक्ट के पास होनी चाहिए। ये पेन भी रेडिएट कर रहा है एनर्जी, लेकिन हम इसको एज अ रेडिएटर नहीं यूज कर सकते, आप इसको एज अ हीट रेडिएटर नहीं यूज कर सकते हो। वाई? क्योंकि इसके पास वो प्रॉपर्टीज नहीं है। ओके सो वो क्या प्रॉपर्टीज होनी चाहिए वो मैं अभी आपको बताऊंगी। ओके तो रेडिएशन पहले समझ लो, रेडिएशन का सिंपल सा मतलब ये है कि कोई भी ऑब्जेक्ट है वो हीट को एब्जॉर्ब कर रहा है या फिर हीट को एमिट एमिट कर रहा है, ऑब्वियसली अबव 0 केल्विन। ध्यान देने वाली बात है कि 0 केल्विन से नीचे ये टेम्परेचर नहीं होना चाहिए। अगर किसी भी ऑब्जेक्ट का टेम्परेचर इस 0 केल्विन से ज्यादा है तो ये एनर्जी एमिट ज्यादा करेगा और एब्जॉर्ब कम। मतलब 0 केल्विन से ज्यादा अगर टेम्परेचर है ऑब्जेक्ट का तो वो ज्यादा एनर्जी बाहर की तरफ रेडिएट करेगा और कम एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा। तो ऐसे तो आपको लग रहा होगा कि कोई भी फिर अच्छा एब्जॉर्बर नहीं है, है ना, ऐसा लग रहा होगा। बट ट्राई टू अंडरस्टैंड, वेट फॉर अ वाइल, जस्ट ग्रैब द कंप्लीट कॉन्सेप्ट एंड द थिंग्स विल बी सुपर इजी फॉर यू। ओके सो इसीलिए आप इसको बोलते हो एमीटर ऑफ द रेडिएंट एनर्जी, तभी आप उसको एमीटर कह सकते हो। एमीटर मतलब एमिट करना। लेकिन अच्छी बात यह है, अच्छी बात यह भी है कि जो ऑब्जेक्ट गुड एब्जॉर्बर है हीट का वो गुड एमीटर भी होता है। अगर कोई बैड ऑब्जॉर्बर है हीट का तो वो बैड एमीटर भी होता है। यानी कि अगर कोई हीट को इजीली एब्जॉर्ब नहीं कर पा रहा है, जैसे कि वाटर की मैंने बात करी थी, वाटर बड़ा टाइम लेता है पूरा वार्म अप होने में, ठीक है, एब्जॉर्प्शन बहुत अच्छा नहीं है वाटर का, तो वो इजीली फिर हीट को एमिट भी नहीं कर पाएगा। इसीलिए आपको याद आया होगा कि सी और लैंड में जब हम बात कर रहे थे तो वाटर को हीट अप होने में भी टाइम लग रहा था और कूल अप होने में भी, क्योंकि एब्जॉर्बर भी वो बैड है और एमिटर भी बैड है, ठीक है। लेकिन गुड एब्जॉर्बर्स आर ऑल्सो गुड एमिटर, जैसे कि आपको मैं स्टील की बात बताऊं या फिर कोई मेटालिक पार्ट, वो कितनी जल्दी हीट को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, लेकिन जैसे ही आप उनका टेम्परेचर कम करेंगे वो एकदम से हीट को एमिट भी कर देंगे। सो मेक इट अ नोट, गुड एब्जॉर्बर्स आर ऑल्सो गुड एमिटर एंड बैड एब्जॉर्बर्स आर ऑल्सो बैड एमिटर्स, ठीक है। तो रेडिएटर्स हम लोग बहुत जगह पर यूज करते हैं। अब क्या प्रॉपर्टी होनी चाहिए वो मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है, क्या प्रॉपर्टी होनी चाहिए। गुड एमिटर की प्रॉपर्टी ये होनी चाहिए, देखो यहाँ पे सबसे पहली चीज है द डार्क डल सर्फेसेस आर गुड एमिटर्स ऑफ रेडिएंट हीट एनर्जी, ब्राइट एंड शाइनी सर्फेसेस आर पुअर एमिटर्स। तो अगर आप चाहते हो कि कोई ऑब्जेक्ट हीट एमिट करे, हीट को एमिट करे, अपने आप से रिलीज करे हीट, तो आपको सरफेस कैसा चाहिए होगा, डार्क सरफेस। अगर ब्राइट या शाइनी सरफेस है वो पुअर एमिटर होते हैं हीट के, दे विल नॉट बी रिलीजिंग द हीट। फॉर एग्जांपल अ ग्लास, अगर मैं आपको एक ग्लास की बात करूँ, ये शाइनी सरफेस है तो ये एक पुअर एमिटर होगा,
ये हीट को एमिट नहीं कर पाएगा. लेकिन अगर मैं एक ब्लैक बॉडी या फिर एक ब्लैक बॉक्स की बात करूं, दैट विल बी एमिटिंग गुड एनर्जीज. इसीलिए आपने जो भी सोलर पैनल्स कुछ कुछ देखे होंगे, ब्लैक बॉक्स आपने देखा होगा. व्हाई? बिकॉज दे आर गुड एमिटर ऑफ द हीट एनर्जी. ठीक है, अब कोई भी ऑब्जेक्ट एमिट कब करेगा हीट को? जब उसका टेम्परेचर सराउंडिंग से ज़्यादा है. मान लो सराउंडिंग का टेम्परेचर है 25 डिग्री सेल्सियस, और जिस सब्सटेंस से आप चाहते हो कि हीट रिलीज हो, तो उसका टेम्परेचर ज़्यादा होना चाहिए 25 से या कम. ऑब्वियसली अगर ये बाहर की तरफ हीट को इसको एमिट करना है, तो आप जानते हो हीट हमेशा ट्रैवल करती है फ्रॉम हाई टेम्परेचर टू लो टेम्परेचर. और ये कब हीट एमिट होगी? जब यहाँ अंदर टेम्परेचर ज़्यादा है, यानी कि यहाँ टेम्परेचर 25 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा होना चाहिए. सो अ बॉडी विल बी एन टोटल यहाँ पे एब्जॉर्बर भी होगी, ये एमिटर भी, लेकिन ज़्यादा एमिट तभी करेगी जब टेम्परेचर इसके अंदर सराउंडिंग से ज़्यादा होगा. ऑलराइट, ठीक है. लेकिन मन में एक सवाल आपके रहा होगा कि जब मैंने आपसे बात करी थी कि सारे ही ऑब्जेक्ट्स जो हैं वो हीट को एमिट कर देंगे, तो फिर ऐसा क्यों है कि कुछ ऑब्जेक्ट ऐसे हैं जो हीटेड अप रहते हैं, वाइल कुछ ऐसे हैं वो कूल हो जाते हैं? अगर सारे ही ऑब्जेक्ट, सारी ही बॉडीज अगर हीट को एमिट कर रही हैं, रिलीज कर रही हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया था 0 केल्विन से ऊपर जितने भी ऑब्जेक्ट्स हैं, और सारे ही ऑब्जेक्ट्स आपके आसपास 0 केल्विन से ज़्यादा ही हैं टेम्परेचर पे, तो ऐसा क्यों है कि कुछ ऑब्जेक्ट आपको हॉट लगती हैं, कुछ ऑब्जेक्ट आपको कूल लग रहे हैं? ऐसा कैसे हो रहा है? तो ऐसा होने का मतलब हमें अब समझना होगा कि कौन अच्छा एब्जॉर्बर है और कौन अच्छा एमिटर है. ठीक है, सारे ही ऑब्जेक्ट्स एमिट तो करेंगे, लेकिन अच्छा और बुरा ये भी आपको समझना होगा. ओके, यानी कि जैसे कि आपके आसपास अगर आप देखो, एवरी वन ऑफ यू आर स्टूडेंट्स, बट सम ऑफ यू आर यू नो वर्किंग हार्ड टू स्कोर मोर, टू एक्चुअली यू नो परफॉर्म ग्रेट इन योर लाइफ. सो दैट इज वेयर द डिफरेंस इज. तो यानी कि कुछ ऑब्जेक्ट्स अच्छे एमिटर होंगे, कुछ ऑब्जेक्ट अच्छे एब्जॉर्बर होंगे. सो लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस. आपने देखा होगा कि अगर आप कोई शाइनी, मतलब स्टील ग्लास पे, अगर आप सपोज आपने कोई स्टील का वेसल रखा है, इसमें आपने टी रखी है, और ये आपके पास एक कप है. आई एम सो बैड इन ड्राइंग. ओके, दिस इज अ कप एंड दिस इज अ स्टील कप एंड दिस इज अ सेरेमिक कप, लेट्स से. सो ऐसा क्यों होगा कि आपका जो कॉफ़ी या टी है, दैट विल बी स्टेइंग मोर हॉट इन द स्टील कप? अब आपको समझ में आ रहा होगा बात, आपने सुनी होगी ये घर में भी किसी से बात, कि जो स्टील का कप है, इसमें चाय या कॉफ़ी थोड़ा टाइम तक हॉट रहेगा. व्हाई इट हैपेंस? सो बिकॉज स्टील एक शाइनी सरफेस है, तो जैसे ही आपने इसमें हीट सॉरी टी को पोर किया है, अंदर इसके हीट है, तो आप क्या चाहते हैं कि थोड़ा टाइम ले ये कूल आउट होने में, थोड़ा टाइम ले एमिट करने में रेडिएशन. तो चूंकि ये एक शाइनी सरफेस है, इट विल बी एमिटिंग रेडिएशन क्वाइट लेस. ये धीरे धीरे करके हीट एनर्जी को एमिट करेगा. सो दैट्स ग्रेट, राइट? सो शाइनी पॉट्स एब्जॉर्ब लेस एंड ऑल्सो एमिट लेस हीट, क्योंकि मैं आपको पहले बता चुकी हूँ, बैड एब्जॉर्बर इज बैड एमिटर, गुड एब्जॉर्बर इज अ गुड एमिटर. तो ये हीट भी कम एब्जॉर्ब करेगा, लेकिन हीट एमिट भी कम करेगा शाइनी पॉट. क्लियर हो रही है बात? ठीक है, तो अब ये समझना है हमें कि रेडिएंट एनर्जी का प्रॉपर्टी क्या है. प्रॉपर्टी इन द सेंस कि जो भी एनर्जी रेडिएट हो रही है, वो क्या क्या उसके साथ हो सकता है. या तो वो रिफ्लेक्ट कर जाए जिस ऑब्जेक्ट के पास गई है, ठीक है, या तो जिस ऑब्जेक्ट के पास ये हीट एनर्जी आ रही है, या तो यहां से रिफ्लेक्ट बैक कर जाए, यहां पर आई और रिफ्लेक्ट कर गई, या फिर एमिट करे, या फिर एब्जॉर्ब करे. एब्जॉर्ब मतलब हीट एनर्जी इसके अंदर एब्जॉर्ब हो गई, इसने एब्जॉर्ब करके रख लिया, या फिर ये ऑब्जेक्ट खुद ही हीट एमिट कर रहा है. सो ये तीन चीजें हो सकती हैं. व्हाट आई जस्ट मेंशन, व्हाट इज अ प्रॉपर्टी ऑफ रेडिएंट एनर्जी, या तो फिर रिफ्लेक्शन हो सकता है, एमिशन हो सकता है, और एब्जॉर्प्शन हो सकता है. अब समझना ये है कि क्या क्या चीजें और किस तरीके से होने वाली है. लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड. सबसे पहली बात मैं आपको बता चुकी हूँ कि अगर आपके पास कोई शाइनी सरफेस है, तो वो बहुत अच्छा हीट का रिफ्लेक्टर है, वो हीट को
एमिट भी नहीं होने देगा और एब्जॉर्ब भी नहीं होने देगा. सपोज मैं आपको स्टील कप की बात कर रही थी, सो दिस इज अ स्टील कप. अगर ये इसकी हम बात करें तो ये एमिटर भी नहीं है, अच्छा शाइनी सरफेस है, बैड एमिटर एंड बैड एब्जॉर्बर, बट इट इज अ गुड रिफ्लेक्टर. इट मींस जो भी हीट इसके पास आई है ये इसको रिफ्लेक्ट बैक कर देगा. ठीक है, सो इट विल बी अ गुड रिफ्लेक्टर. तो ध्यान रखने वाली बात है, ये दोनों बातें हमेशा साथ के साथ चलेंगी. देखो एमीटर अगर जो बैड है तो वो एब्जॉर्बर भी बैड है, लेकिन जो बैड एब्जॉर्बर है वो गुड रिफ्लेक्टर है. मैंने क्या कहा, जो बैड एब्जॉर्बर है वो गुड रिफ्लेक्टर होता है. अगर कोई एब्जॉर्ब नहीं कर रहा है तो वो रिफ्लेक्ट अच्छा करेगा. बात समझ में आई? मैंने क्या कहा, जो एमीटर है गुड एमीटर विल बी अ गुड एब्जॉर्बर, लेकिन अगर जो गुड एब्जॉर्बर है तो वो बैड रिफ्लेक्टर है. बैड एमीटर विल बी अ बैड एब्जॉर्बर, अगर वो बैड एब्जॉर्बर है तो वो गुड रिफ्लेक्टर होगा. गेटिंग द पॉइंट, दिस इज हाउ इट इज. ये दोनों पॉइंट्स हमेशा एक साथ चलेंगे और ये दो कॉन्ट्राडिक्टरी में चलेंगे. क्लियर? ओके, सो व्हाट आई वाज मेंशनिंग यू अर्लियर दैट ये चूंकि एक गुड पुअर एब्जॉर्बर है, अच्छा एब्जॉर्बर नहीं है, बट इट विल बी डूइंग व्हाट, इट विल बी रिफ्लेक्टिंग मच ऑफ द लाइट. ये रिफ्लेक्ट बैक कर देगा. तो अगर हम इसीलिए हम बात हमेशा ब्लैक सर्फेसेस की करते हैं. जो ब्लैक सर्फेसेस हैं दे आर पुअर रिफ्लेक्टर्स. ठीक है, ब्लैक सर्फेस अच्छा रिफ्लेक्ट नहीं करते हैं क्योंकि वो सारी एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेते हैं. आपने इसीलिए देखा होगा विंटर्स में जनरली यू वियर ब्लैक और डार्क काइंड ऑफ क्लोथ्स बिकॉज दे आर द पुअर रिफ्लेक्टर ऑफ हीट. जबकि व्हाइट सर्फेस आप जनरली समर्स में व्हाइट को पहनते हो. क्यों? क्योंकि ये गुड रिफ्लेक्टर है, जितना भी हीट आएगा इसको रिफ्लेक्ट कर देंगे. ऑल राइट, सो दैट इज वट इज हैपनिंग. व्हाइट स्नो, जैसे हम स्नो की बात करते हैं, सो स्नो जो है व्हाइट कलर की होती है. सो इट डू नॉट गेट्स, यू नो, इट डू नॉट एब्जॉर्ब हीट क्विकली. धीरे धीरे करके हीट को एब्जॉर्ब करती है, तो इतना जल्दी एक साथ सारा स्नो मेल्ट नहीं होता. एंड दैट इज अ गुड थिंग. अगर सारा स्नो एक साथ मेल्ट होगा इट कैन कॉज प्रॉब्लम्स इन द लो लाइंग रीजन्स. सो दैट इज अ गुड थिंग कि स्नो जो है वो धीरे धीरे करके ही मेल्ट होती है सिंस इट इज अ गुड रिफ्लेक्टर ऑफ हीट. See how it is helping you. So let's get to know the applications of absorption reflection. Okay? तो सबसे important बात कि जितने भी हमारे टैंकर्स हैं, पेट्रोल टैंकर्स हैं, हम चाहते क्या हैं कि वो हीटेड अप ना हो, क्योंकि हीट अप होंगे तो जो भी पेट्रोल है वो वेपराइज हो सकता है. तो हम क्या चाहेंगे कि वो हीट को एब्जॉर्ब ना करे. हीट एब्जॉर्ब ना करे तो यानी कि जो भी हीट आए उसको रिफ्लेक्ट करे. हमें क्या चाहिए, अच्छा रिफ्लेक्टर. अच्छा रिफ्लेक्टर चाहिए तो हम मेटल का बनाएंगे. बात समझ आ रही है? तो मेटल का हमने बनाया जैसे कि एल्यूमिनियम. ठीक है, तो ये एक इसका एल्यूमिनियम जैसे कि एक सिल्वरी सा सरफेस है, इट विल नॉट बी एब्जॉर्बिंग हीट और जितना भी हीट होगा इसको रिफ्लेक्ट बैक कर देगा. ओके, क्लियर हो गया? आपके जो भी कुकिंग वेसल्स हैं उनको आप बॉटम से ब्लैक कर देते हो लेकिन अंदर आप शाइनी रखते हो. ऐसा क्यों? बाहर आप ब्लैक कर रहे हो अंदर शाइनी. तो बाहर ब्लैक होने से क्या होगा कि ये हीट, ब्लैक सरफेस क्या करता है, हीट एनर्जी को ज्यादा एब्जॉर्ब करता है, तो ये हीट को एब्जॉर्ब करेगा. और जो अंदर फूड है, ठीक है, जो सरफेस है वो ज्यादा हीट अंदर एब्जॉर्ब करेगी. आपको हीट अंदर ही तो चाहिए. और जो इसके साइड्स के सरफेस है वो शाइनी है, यानी कि जो भी हीट अंदर आई है अब वो बाहर ना चली जाए. क्योंकि शाइनी सरफेस क्या है, वो बैड एब्जॉर्बर. आपको पता है कि वो क्या करते हैं, बैड एब्जॉर्बर एंड बैड एमिटर, यानी कि हीट को बाहर नहीं जाने देंगे. तो जो हीट है वो अंदर फूड के ही पास मिलती रहेगी और फूड कुक होता रहेगा. सी हाउ वी आर एम्प्लॉइंग साइंस फिजिक्स इन द डेली लाइफ. ऑल राइट, सो वी हैव मोर सच ऑप्शंस. लाइक आप समर्स में हमेशा लाइट कलर क्लोथ्स पहनते हो सो दैट द हीट इज रिफ्लेक्टेड, हीट एब्जॉर्ब ना हो. गेटिंग द पॉइंट? सो वुलन क्लोथ्स आपको वार्म क्यों रखते हैं? वेरी सिंपल क्वेश्चन एंड इंटरेस्टिंग एज वेल. क्योंकि बड़ा ही इसका आंसर भी आप लोग अब इजीली दे सकते हो. वुलन क्लोथ्स की अगर हम बात करें, सो यू नो दैट वूल जो है दैट इज अ पुअर कंडक्टर ऑफ हीट. वो हीट को कंडक्ट यानी कि आर पार नहीं होने देता है. और आप यही चाहते हो कि जो भी बाहर से हीट, बाहर यानी कि जो कोल्ड है या फिर आपके अंदर बॉडी की जो हीट है वो बाहर ना जाए.
राइट, सो दैट इज अ पुअर कंडक्टर ऑफ हीट. और चूंकि जो भी एयर रहेगी ना वो वुलन वुल के बीच में ट्रैप हो जाएगी, पुअर कंडक्टर है, एयर को बाहर जाने नहीं देगा ना अंदर आने देगा, तो जो एयर है वो ट्रैप्ड हो गई. तो बस दैट्स व्हाट यू वांट, वुलन क्लोथ्स विल बी कीपिंग यू वार्म इन दिस वे. जबकि कॉटन क्लोथ्स के साथ क्या है, यहाँ पर एयर ट्रैप नहीं हो पाती है, एयर इजीली ट्रांसमिट हो सकती है. तो अगर आप विंटर्स में पहनोगे तो जो भी कोल्ड एयर है दैट विल बी अफेक्टिंग यू, लेकिन समर्स में ये आपके लिए सही है क्योंकि एयर अगर आप तक आती जाती रहे सो दैट कैन एक्चुअली हेल्प यू. दैट्स वाई वी वियर कॉटन क्लोथ्स इन इन समर्स एंड वुलन क्लोथ्स इन विंटर्स. ऑल राइट, ग्रेट. नाउ मूविंग टू वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, दैट इज थर्मस फ्लास्क. और ये आपके लिए एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग कंसेप्ट भी है, तो लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड इट एज वेल. अगर आपको थर्मस फ्लास्क में चाहिए कि आपका टी या कॉफी बहुत टाइम तक हॉट रहे तो आप थर्मस फ्लास्क यूज करते हो, यू नो इट ऑलरेडी. व्हाई डू वी यूज इट एंड हाउ इट एक्चुअली वर्क्स, लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड कैसे ये वर्क करता है. तो एक्चुअली इसके पहले हम इसकी थोड़ी हिस्ट्री को जान लेते हैं. इट वॉज डिजाइंड बाय सर जेम्स डेवर, दैट्स वाई वी कॉल इट एज अ डेवर फ्लास्क. तो उन्होंने क्या, इसके पीछे थॉट था उनका, सर जेम्स डेवर का, कि उन्होंने इसको डिजाइन किया. और आप हर घर में आप देख सकते हैं थर्मस फ्लास्क, यू कैन इजीली गेट ओवर देयर टू गेट द थिंग्स हॉट या फिर टू गेट द थिंग टू कीप द थिंग्स एज इट इज कोल्ड. सो हाउ इट वर्क्स, व्हाट हैपेंस इनसाइड इट, द वेरी फर्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज आपको यहाँ पे दिखता है एक डबल ग्लास शेल. सो व्हाट इज अनदर नेम फॉर थर्मस फ्लास्क, दैट इज अ डेवर फ्लास्क. नाउ आपको यहाँ पे एक डबल ग्लास का वॉल दिखता है. हाउ इट हेल्प्स अस आई विल बी टेलिंग यू. देर इज अ सिल्वर कोटिंग, आपको अंदर नजर आती है कि भाई सिल्वर की कोटिंग है. ठीक है, अब ये सिल्वर कोटिंग हर एक चीज का रीजन है बच्चों. तो सबसे पहली इंपॉर्टेंट बात कि आपको यहाँ पर नजर आ रहा होगा यहाँ पर वैक्यूम है. ये जो पूरा पोर्शन है ये खाली है, यहाँ पे कुछ भी नहीं प्रेजेंट है, एयर भी प्रेजेंट नहीं है. तो इससे होगा क्या, वैक्यूम क्या है, वैक्यूम आपको पता है इज अ बैड कंडक्टर. वैक्यूम में हीट कंडक्ट नहीं हो सकती, ना ही कन्वेक्शन से. तो यानी कि जो भी हीट यहाँ पर अंदर होगी वो कंडक्शन प्रोसेस से बाहर नहीं आ सकती. तो हीट बाहर नहीं आएगी, यही तो आपको चाहिए, दैट्स वाई वैक्यूम इज प्रोवाइडेड. ऑल राइट, द सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग इज कि आपने जो अंदर की सर्फेस है उसको सिल्वर किया हुआ है. क्यों किया होगा, सिल्वर करने का रीजन ये है कि ताकि जितना भी हीट है वो, आपको पता है सिल्वर यानी कि कोई भी शाइनी सर्फेस वो हीट एब्जॉर्बर और हीट एमिटर नहीं है, तो वो हीट को एमिट नहीं होने देगा. जो भी हीट अंदर प्रेजेंट है वो उसको बाहर एमिट नहीं होने देगा. ओके, एंड ऑल्सो यहाँ पर आपने लगाया हुआ है एक कॉर्क, ये स्टॉपर. स्टॉपर आपको पता है कि कंडक्शन की मदद से बाहर हीट को जाने नहीं देगा. तो दिस इज हाउ यू हैव डिजाइंड इट. ऑल राइट, अब स्टॉपर का काम ये भी है कि जो भी अगर आपको हीट जो है वो कंडक्शन या कन्वेक्शन के थ्रू बाहर ना जाए. ठीक है, और आपने क्या किया हुआ है, इसको बाहर का जो साइड है वो प्लास्टिक या फिर आप कुछ भी चीज़ का बना सकते हो ताकि आपका एक सपोर्ट बना रहे. लेकिन इंटरेस्टिंग बात आपने देखी, वैक्यूम था वहाँ पे, डबल ग्लास का लेयर था. ठीक है, प्लस आपने देखा कि अंदर की जो सरफेस है वो शाइनी थी. रीज़न आपको क्लियर हो गया कि क्यों ऐसा बनाया गया है, ताकि रेडिएशन से हीट बाहर ना जाए. ओके, तो आई होप द थिंग्स आर क्लियर. सो लेट्स रिवाइज व्हाट ऑल वी हैव लर्न टुडे. ओके, सो नेम द मोड ऑफ ट्रांसफर ऑफ हीट इन विच मीडियम इज नॉट रिक्वायर्ड. वो कौन सा मोड ऑफ ट्रांसफर ऑफ हीट है जिसमें हीट नहीं चाहिए, जिसमें मीडियम नहीं चाहिए. येस, दैट इज करेक्ट, दैट इज रेडिएशन. वाई वुलन क्लोथ्स कीप अस वार्म, यू ऑलरेडी नो, बिकॉज वुलन क्लोथ्स आर अ पुअर कंडक्टर ऑफ हीट. सो द एयर एक्चुअली गेट्स ट्रैप्ड इन बिटवीन द वूल, एंड सिंस एयर गेट्स ट्रैप्ड सो वट विल हैपन, it will not be conducting heat to go outside and to come inside. So that's why they keep us warm in winter. Okay, since we have learned a lot of things, it's high time to play a game. Okay, so let's play some game. And a good reflector would be a poor what? जो एक अच्छा reflector है तो वो poor absorber होगा. You know it already. A good reflector would be a poor absorber. All right, let's move to next question. A thermos flask is called as
Dewar flask, Dewar glass, Thomas bottle, regulating bottle. What do you call it as? Yes, Dewar flask. Name the mode of transfer of heat in which medium is not required. Now you are a champ. You already know in radiation. Radiation. Right? Okay. So, let's see. We have scored good. Right? That's wonderful, kids. I hope the things are clear and I hope it is clear what all we have learned. So, yes, we have learned radiation and how does a thermos flask work. So, thank you so much everyone and make sure you are subscribing the channel and hitting the bell icon because we are bringing so much of things for you every day. Okay? And keep liking. Stay safe. Take care. Bye-bye, kids. Take